उज़्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि समरकंद में कम से कम 18 बच्चों की कथित रूप से भारत में बने इस सिरप को पीने से मौत हो गई है। डॉक वन मैक्स नामक इस सिरप को नोएडा की कंपनी मैरियन बायोटेक ने बनाया था। इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित खबर के मुताबिक उज़्बेकिस्तान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस मामले में बयान जारी करके कहा है कि इस सिरप की लैब टेस्टिंग के दौरान इसमें दूषित पदार्थ एथिलीन ग्लाइकोल की मौजूदगी का पता चला है। ये भी बताया गया है कि बच्चों ने डॉक्टरी सलाह के बगैर भारी मात्रा में इसका सेवन किया। बयान के मुताबिक हमें इस सिरप की जो शीशियां मिली हैं, लैब में उनकी प्राथमिक जांच में पता चला है कि इस सिरप में एथिलीन ग्लाइकोल है, जो कि एक जहरीला पदार्थ है। 1 किलोग्राम मात्रा में 1-2 ml मिलाने के बाद तैयार सिरप में 95% कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन को पीने से उल्टियां, बेहोशी, कार्डियोवैस्कुलर समस्याओं से लेकर किडनी फेल होने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। इस मामले में भारत सरकार ने भी जांच शुरू कर दी है। भारत सरकार ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर इसकी विस्तृत जानकारी दी है। इसमें बताया गया है कि मेरियन बायोटेक के नोएडा उत्पादन केंद्र पर मामले की जांच सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन और यूपी ड्रग्स लाइसेंसिंग अथॉरिटी कर रही है। नोएडा स्थित इसके प्लांट से कफ सिरप का सैंपल लेकर चंडीगढ़ के रीजनल ड्रग्स टेस्टिंग लेबोरेटरी में भेजा गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया के निर्देश पर सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन इस मामले को लेकर 27 दिसंबर 2022 से उज़्बेकिस्तान के राष्ट्रीय ड्रग्स नियामक संस्थान के साथ संपर्क में है। इसमें बताया गया है कि मेरियन बायोटेक एक लाइसेंस प्राप्त उत्पादक है और उसके पास डॉक वन मैक्स के उत्पादन का लाइसेंस मौजूद है। उज़्बेकिस्तान मामले में भारत के विदेश मंत्रालय ने भी प्रतिक्रिया दी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा है, उज़्बेक अधिकारियों के मुताबिक ये मौतें बीते 2 महीनों के दौरान हुई हैं। उज़्बेकिस्तान के अधिकारियों ने हमसे औपचारिक तौर पर इस मामले को नहीं उठाया, फिर भी हमारे दूतावास ने उज़्बेकिस्तान में संबंधित पक्ष से संपर्क किया और इस मामले में उनकी जांच से जुड़े विवरण मांग रहे हैं। हम जानते हैं कि उज़्बेकिस्तान की ओर से इस मामले में कानूनी कार्रवाई शुरू की गई है और उस संबंध में हम इससे जुड़े व्यक्ति या व्यक्तियों को जरूरी कॉन्सुलर सहायता दे रहे हैं। उज़्बेकिस्तान के मंत्रालय ने कहा है कि डॉक वन मैक्स में पैरासीटामोल होने की वजह से अभिभावकों ने दवा बेचने वाली दुकानों की सलाह पर बच्चों को जुकाम होने पर यह दवा दी। उज़्बेकिस्तान में जो कुछ हुआ है वो गाम्बिया की त्रासदी से मिलता जुलता है, जहां 70 बच्चों की कथित रूप से भारत निर्मित सिरप पीने से मौत हो गई थी। इस सिरप में भी कथित रूप से एथिलीन ग्लाइकोल और डाई एथिलीन ग्लाइकोल की मौजूदगी की बात सामने आई थी।